गाय के बारे में जितना बोले उतना ही कम है। दूध करेगी 23-24 लीटर। पिछली बार 22 लीटर दूध दिया था। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका देव डेयरी फार्म में। आज देव डेयरी फार्म में 5 गायें सेल के लिए अवेलेबल है। काफ़ी शानदार गायें हैं। यह नंबर 1। गाय के बारे में जितना बोले उतना ही कम है। यह 10-12 दिन कच्ची है अभी। दूसरी बार ब्याएगी। दूध करेगी 23-24 लीटर। पिछली बार 22 लीटर दूध दिया था। इसकी प्राइस 68,000 रुपये। यह नंबर 2। ये पहले बैच में है। जर्सी क्रॉस। इसके भी 10-12 दिन कच्चे है अभी। ये 20+ दूध करेगी। इसकी प्राइस 66,000 रुपये। ये नंबर 3। काफी अच्छी गाय है। 10-12 दिन ये भी कच्ची है। ये 17-18 लीटर दूध करेगी। इसकी प्राइस 60,000 रुपये। यह गिर क्रॉस गाय पहले ब्याह में ब्याई हुई है। नीचे बछड़ा है। 3 दिन की ब्याई हुई है। अभी इसके नीचे 17 लीटर दूध तैयार है। इसकी प्राइस है 80,000 रुपये। इसका बछड़ा है। यह नंबर 5। इसके 4-5 दिन कच्ची है अभी। सेकंड टाइमर है। दूसरी बार ब्याएगी। दूध करेगी 13-14 लीटर। और इसकी प्राइस 45,000 रुपये। देव डेयरी फार्म से गायें खरीदने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। धन्यवाद।